नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनीष अग्रवाल। दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि सर्दी और खांसी हर उम्र के इंसान को हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, हर उम्र के इंसान को। इसका मेन कारण होता है कि बैक्टीरिया और वायरस का तेजी से बढ़ना। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपके सामने कुछ ऐसे ही उपाय लेके आया हूँ जिससे आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं है, बल्कि अपने ही घर की रसोई में मौजूदा कुछ चीजों से कुछ ही घंटों में बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, पहला उपाय यह है कि आप एक गिलास गर्म दूध लीजिए, उसमें हल्दी पाउडर मिलाइए और सुबह शाम उसको यूज़ कीजिए। इससे आप बैक्टीरिया और वायरस से काफ़ी राहत महसूस करेंगे। और दूसरा उपाय यह है दोस्तों कि 1 कप पानी में अदरक पाउडर, बोले तो सौंठ को मिला के गर्म पानी करके उसको पिएं। इससे भी इन्फेक्शन से काफ़ी राहत मिलेगी। अगला उपाय यह है कि 1 गिलास पानी में 4-5 पत्तियां तुलसी की डालकर उबाल लें। जब पानी आधा रह जाए उसको आप सुबह शाम पिएं। और अगला उपाय यह है कि आपको 1 चम्मच शहद में 1 चुटकी काली मिर्च डालकर उसको चाटें। ऐसा आपको दिन में 3 से 4 बार करना है। इसको करने से आपकी सर्दी और खांसी बहुत जल्दी दूर होगी। अगला उपाय है मेथी दाना। आप 2 कप पानी में मेथी दाना मिलाकर उसको उबाल लें और उसको रख लें। दिन में 2 बार आप उसको यूज़ करें। ऐसा करने से आपको सर्दी खांसी से काफ़ी राहत मिलेगी। और अगला उपाय है 1 गिलास गुनगुने पानी में आधा चम्मच सौंठ डालें, आधा नींबू डालें और 1 चम्मच शहद डालकर पीने से सर्दी और खांसी में बहुत जल्दी राहत मिलती है। और अगला उपाय है 1 कप पानी में 12 से 15 किशमिश और 1 चम्मच सौंठ डालकर उबाल लें और उसको पीने से बहुत जल्दी आराम मिलता है। और अगला उपाय है आधा कप अंगूर का जूस लीजिए, उसमें आधा चम्मच पानी मिलाकर सुबह शाम पीने से भी सर्दी और खांसी में काफ़ी राहत मिलती है। और अगला उपाय ये है कि 1 गिलास पानी लें, उसमें 10 से 12 किशमिश डाल दें और उसको उबाल लें। उबालने के बाद 1 नींबू का रस उस पानी में मिला दें और सुबह शाम पीने से भी सर्दी और खांसी से काफ़ी रिलीफ मिलता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ घरेलू उपाय जिनमें से कुछ उपाय यूज़ करके आप सर्दी और खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, इसको लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आगे फिर मैं कुछ ऐसे उपाय लेके आऊँगा। तब तक के लिए नमस्कार।